अरे बाबूजी आराम से। अब तो नहीं आ गई अजमेर शताब्दी? दोबारा कोई ट्रेन आ गई। ये गाड़ी कौन सी है? ये रानीखेत लग रही है क्योंकि बीच में से जुड़ी हुई गाड़ी है। ये कॉर्बेट पार्क लिंक एक्सप्रेस है। माइट भी ये रानीखेत है क्योंकि बीच में से दो ट्रेन जुड़ी हुई हैं जो अलग होती है, तो इनको लिंक एक्सप्रेस कहते हैं। ये लिंक ट्रेन है। माइट भी ये रानीखेत हो या रुनीचा हो, लेट आ रही है ये।